So I've sent a request to Vivek. Hello guys, how are you? Hey, hey Vivek. How's it going, man? All good, yeah. How are you doing? Good to see you, Bob. What's happening? Good to see you, my brother. Wait, we have to get the other one. Yeah. Jo London, London mein baitha hai wo. Always late, what can I say? Always late. My God. Ek. Kahan hai wo? डैडी ड्यूटी में बिजी है भाई। हाँ वो करेक्ट है। भी चेंज वेंज कर रहा है, बिटिया को दूध दूध पिला रहा है। हम लोग उस दौर से गुजर चुके। थैंक गॉड फॉर दैट। गुड मैन, हाउ यू बीन? क्या हो रहा है? लिसन, आई एम डैम एक्साइटेड अबाउट योर इमेजिन। यार सुपर्ब आइडिया। ऑल द बेस्ट टू यू एंड जीन्स। थैंक यू। खूब मस्ती करो। वी आर वेटिंग फॉर आफ्ताब नाउ। Yeah, as usual, set पे भी यही होता था, मस्ती 1 2 3 हमेशा हम वेट करते थे। हम लोग बोलते हैं आफ्ताब हमेशा लेट आता था। करेक्ट, एब्सोल्युटली। एंड टेल मी, हाउ इज लॉकडाउन अभी? क्या हाउ इज व्हाट हैव यू बीन डूइंग इन द पेंडेमिक? क्या क्या किया? वेल अ लॉट यार। आई मीन आई थिंक लॉकडाउन ओपनड अप सम टाइम अगो, तो काफी कुछ। आई तो ट्रैवल्ड अ लॉट। I went to Maldives with the kids, then I came back. I went. How are the kids doing? Doing very good. Yeah, they were remembering Uncle Ritz yesterday. So I was telling them about Imagine. Oh. I was telling them ki yaar ye kis tarah se, you know, how my daughter's very fascinated that how can you make meat without hurting animals? So I said, Uncle Ritz, Auntie Jean, conscious. Aunts. So she's super excited. She wants to know how. Tell her. Uncle Ritesh will come and explain to her personally how. Whoa. But I saw one of her videos here, jahan par, you know, aap sab holi ke liye baal lekar de. I thought you were going to tell me about the helmet one. tum jo bike leke nikle the. Oho. Mere dimag mein to sathiya chal raha tha background mein. पूरी दुकान लगा दी है घर पे बच्चों के लिए भी, गेस्ट के लिए भी, एवरीबडी हैज हेलमेट्स। ग्रेट ग्रेट सेंस ऑफ ह्यूमर के, यू नो, यू एक्चुअली, यू नो, टू टेक अ जोक जब भी कोई आता है। That's the fun way to do it. That's the. Ajay, tell me, is Induji joining us today? I hope. I've sent him an invite, but why is Aftab not being able to join? I don't know, man. I know he was a little bit technically challenged always, and always late to thai wo hamesha, and aaj bhi I think Aftab is living up to his grand tradition of coming last. Hum jaate hain, bro. Zara digitally uske paas London jaate hain aur bolte hain, sir, aa jaiye, shot ready hai. मैं सोच रहा हूँ आफ्ताब को क्या करूं, मैं क्या करूं, मैं समझ नहीं रहा। आफ्ताब, कैन यू सी अस? आई थिंक यू प्रोबेबली फॉलो वन ऑफ अस। आई नो यू आर वेरी, यू डोंट फॉलो मेनी पीपल, बट इफ यू कैन फॉलो अस, इट विल बी ग्रेट। यस सर, प्लीज सर। सर आफ्ताब जी, हमको फॉलो कीजिए और हमारा इनवाइट एक्सेप्ट। कैन यू सी अस आफ्ताब? कैन यू हियर अस? Because considering this was your great, I have an idea moment. अरे बाप रे, कितने तुझे रिक्वेस्ट भेजे मैंने। कहाँ है, किधर? ये भी आफ्ताब शिवदसानी आ गया। मुझे उसे लगा कि मलयाली पैपू। कैसे हो मेरे दोनों मस्तीखोर? कैन यू हियर मी? आफ्ताब, आफ्ताब, बट गुड यार। आफ्ताब, यू केप्ट द ट्रेडिशन ऑफ ऑलवेज बीइंग लेट यार। सुपर्ब। तेरे दिमाग के तूने विग लगाया। तेरी पूछ मुझे पता है। अरे यार, थोड़ा टाइम तो दे वार्म अप होने के लिए। तू तो मतलब टूट रहा है, अभी आया बाउंसर। चालू है बॉस। मस्ती प्रीमियर लीग का पहला बाउंसर आ गया। One second, I'm trying to enlarge this thing. I'm, by the way, this is Vivek. Thanks for showing us your beautiful problem with you, bro. Goa.
years, you should know how much ever you try to enlarge, nothing's going to happen. Induji is missing this. Where is Induji? Induji, I told him, humko follow karo aap. Yeah, wo abhi pata nahi kya kar rahe. I'm trying to send him an invite. He's busy writing the script for Masti 4. What? With Ritesh in a triple role. Trust me, Vivek, this guy must have already gone and signed it and got everything there in our bags. hi, welcome back, Ritesh Deshmukh. Achha, bro, I mean, you tell us, since hum log ka to wo daur guzar gaya, how is it changing diapers? How many diapers have you changed? Ye pehle bata, sach sach bata. Honestly. Loads. I came to the party late. So, jab ye sideways wala look deta hai na, to humko pehle hi samajh mein aata hai, this is you trying to look cool. You know? I'm the cool dad. I've changed so many diapers. Sachi, bata de, tumne kitne diapers. पहला दिन था हम लोग, मुझे याद है कि मेरा और रितेश का बाहर वाला सीन था, जब हम लोग लोअर परेल में फिनिक्स मिल्स में वो बोलिंग कंपनी बोलिंग एली थी ना, वहां पर वहां पर हम लोग शूट कर रहे थे. और विवेक, शायद आप उस वक्त आज उस दिन आप नहीं थे, आई थिंक यू वर रिक्वायर्ड लेटर ऑन. बट जो पहला शॉट हुआ वह मैं इसको बता रहा हूँ उसकी शादी के बारे में. और वॉक्ड इन दिस यंग शाय कोए बॉय हुज नहीं मुझे बोल रहे आपको मुझे बोल रहे क्या जाओ क्या इंदू जी को रिक्वेस्ट भेजी है मैंने. हां, इज ही हियर? आई होप ही इज आई डोंट नो वेयर ही इज, नॉट इन टाउन. आ गए, समबडी देयर, समबडी हो गए. इंदू जी आ गए सर, चेहरा दिखाओ. तो नहीं, इंदू जी के टेबल दिख रही है. सर टेबल दिख रहा है. आप कहाँ खाना खा रहे हो? कैमरा उल्टा है, कैमरा उल्टा है, बैग उल्टा. कहाँ सर कैमरा खा रहे हैं? क्या बात, उल्टा उल्टा कमाल है इंदू जी. मेरे बच्चों चपाती इसकी चपाती उस हो गया. क्या हो रहा है भाइयों? खाना तो खा लिया लेकिन बिल कौन भर रहा है? क्या सर, वर्किंग फ्रॉम होम? रितेश का बहुत बुरी बात. विवेक हाय, हाय आफ्ताब, हाय रितेश, लव यू गाइस. तुम लोग माइंड ब्लोइंग हो तीनों. आई लव यू ऑल. हम लोग कह रहे थे 17 साल हो गए मस्ती को, और अब रितेश कह रहा था कि अब हम अभी भी नाबालिग हैं. हमारा मैं कह रहा था हम पहले 18 हुए थे. अभी एक साल और बाकी है. और विवेक मस्ती फोर का काम शुरू करते हैं, मुझे ट्रिपल रोल में ले रहे हो आप. एक्चुअली तीनों ट्रिपल रोल में हो, मतलब 9 जने. हम लोग खुद हस्बैंड बने और हम लोग खुद बीवी बने ना सर. सुपर आइडिया. मतलब क्या बजट बचाने का आइडिया निकाला है. वही तो बोल रहा हूँ ना सर. वीडियो होगा जो हम देखेंगे. क्या क्या रितेश बोले? बहुत ही एक्सपेंसिव होम वीडियो होगा जो हम खुद देखेंगे घर पे बैठ के. सर यू आर लुकिंग एज यंग एज एवर सर. मतलब ऐसा लगता नहीं कि 17 साल हो गए वैसे. क्या बात है यार, आप तुम लोग सब भी वैसे ही लग रहे हो, एकदम कौले चिकने. नाबालिग सर, नाबालिग. नाबालिग. सर बताइए क्या, हाउ डज इट फील सर, 17 इयर्स सिंस मस्ती, हाउ डज इट फील? कुछ उस पर आप थोड़ा सा. आफ्टर मस्ती आई स्टॉप्ड फीलिंग. सर मैं पूछना चाहता हूँ, जब पहला आपने सब नरेट किया तो आपने क्या सोच के कास्ट किया कि मतलब अभी अभी मेरी लाइफ बर्बाद होने वाली है वो वाला? नहीं यार, मतलब माइंड ब्लोइंग टीम, जबरदस्त एक्टर्स को कास्ट किया, और तुम लोगों ने इतना अच्छा काम किया यार. गॉड ब्लेस यू ऑल यार, सुपर. मतलब किस यू ऑल एज अ रियल पर्सन. आई विल किस यू. मुझे याद है कि इंदू जी ने
आप किस भी तुम आई हैड क्या क्या मैं युवा की शूटिंग कर रहा था और आप मुझे चेन्नई फिल्म नरेट करने आए थे और जिंदगी में पहली बार मेरे साथ ऐसा होता। मैंने बहुत बार सुना था ये फ्रेज कि आई फेल ऑफ माय चेयर लाफिंग, लेकिन जिंदगी में एक्चुअली मेरे साथ हुआ वो मस्ती ओह गॉड ही फेल ऑफ द सोफा इन द सीन दैट ही वाज सोफा या तुम लोग कर रहे थे बट गिर गया था हंस हंस के। बट विवेक आई थॉट यू ब्रोक इट। हां आई थॉट यू ब्रोक योर लेग ऑन द ब्रिज। कवर स्टोरी ब्रो। सर रितेश का बीच का नाम आपको पता है ना, के से शुरू होता है। क्या है ये के से क्या है मुझे बता दे। छोड़ो दिस इज अ सेंसर्ड चैट। नहीं पर बता देना क्या है ये। नहीं नहीं के पीसी भी समझ जाएगा। के मैं समझ गया। इतने समझ गया के है मस्ती का ओरिजिनल टाइटल मस्ती नहीं था। क्या आप बताना चाहेंगे कि मस्ती का ओरिजिनल टाइटल क्या था? मस्ती का ओरिजिनल टाइटल राइटर्स चाहते थे खुजली। आप सही बोलिए क्योंकि मैंने बोला था पोस्टर होगा इंद्र कुमार खुजली। मेरे पूरे घर वाले भी यही बोलते थे कि बोले जब जब ये पिक्चर हिट हो जाएगी बोले अरे इंद्र कुमार की खुजली हिट होगी। इंद्र कुमार खुजली कम विद द प्रेजेंट टाइटल। हां विवेक ने भी एक अच्छा सजेस्ट किया था। क्या टाइटल सजेस्ट किया? क्या क्या बिरयानी बिरयानी। हां बिरयानी याद है मुझे बिरयानी। बट मस्ती वाज अमेजिंग यार। मस्ती वाज़ द बेस्ट। बोला इसका पार्ट टू क्या पुलाव बनूंगा मैं। ग्रैंड बिरयानी तो नहीं बनती। दैट्स अ गुड वन। नहीं बस दूसरी चीज आपको याद है कि हम लोग जब शूटिंग करते थे तो एक और मतलब मुझे याद आया कि हम लोग सबसे एक्साइटेड कब होते थे जब लंच टाइम शुरू होता था। आपको याद है आपका एक आदमी था लंच के सारे रेस्टोरेंट्स के उस वक्त जोमैटो वगैरह था नहीं मतलब ऑनलाइन ऑर्डरिंग था नहीं। ऑल द मैनुअल मेन्यूज फिजिकल मेन्यूज यूज्ड टू कम टू आवर टेबल। यू गाइस रिमेंबर दैट इन द वैन वी शुड सिट डाउन। हम लोग तो जो ऑर्डर होता था वो खा लेते थे। आई तो फैफी के रूम में भेज देता, मतलब फैफी के वैन में भेज दो सारे मेन्यू वो ऑर्डर कर देगा। फैफी बैठता था पूरे मेन्यूज ऐसे बिछा के। और मेन्यू का शुरुआत कब होती थी? मेन्यू का बुफे था वैसे। मेकअप लग रहा है मेन्यू तो लंच के लिए अभी प्लानिंग कर लेंगे। कितनी सिंसियरिटी के साथ ये लोगों ने फिल्म की। देखा आप लोगों ने 100% सर 100% सर। बताना चाहता हूँ मैं मेरी ये तीसरी फिल्म जी। तो जब भी खाना आता था यूनिट का खाना था कि एक डब्बा आएगा आप यूनिट का खाना खाओगे। जब मैं मस्ती फिल्म करने आया पहले दिन पे तो आता ब्रो व्हाट विल यू ईट, मतलब जो भी खाना आएगा मैं खा लूंगा। नो कम टू द वैन। और उसने जैसे वो गेट पेपर बोलते हैं ना फोटो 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 एल्बम ऐसा आफ्टर की वो प्लास्टिक बुक होती थी याद है जिसके अंदर एक एक पन्ने के अंदर एक एक मेन्यू होता था अलग अलग। कौन सा लेगा चाइनीज फट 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 करके चाइनीज के चार पांच खुल जाते जब फिल्म खत्म हुई तो अशोक जी को पता चला कि आफ्ताब का खाने का बिल उसी प्राइस से ज्यादा है। That's true actually. घर से जो खाना आता था। ओह वाओ। ओह आफ्ताब आफ्ताब के घर का खाना अमेजिंग। मॉम जो बना के भेजती थी और माइंड ब्लोइंग पारसी फूड। आई रिमेम्बर दैट। उस वक्त हम लोग सब पारसी नॉनवेज भी खाते थे सर। और मेरे अंदर का भी मरा हुआ पारसी और धान साग खा के पागल हो जाता था। मरा हुआ पारसी। केयरफुल है। नहीं बट सर आपको मैं एक्चुअली आपके आने से पहले मैं बता रहा था इन दोनों को कि हमारा जो फर्स्ट डे था हम लोग लोअर परेल में फिनिक्स मिल्स बोलिंग कंपनी में शूट किए थे आपको याद है? Yes. और मेरा और रितेश का सीन था जब हम लोग एक दूसरे के लाइफ के बारे में शिकायत कर रहे एक दूसरे को और विवेक शायद उस दिन लेट ऑल टाइम लेट था। और याद है मतलब जो स्कूल में फर्स्ट डे जो स्टूडेंट्स आते ना
वैसा जो उनका जो बर्ताव था, उनका उनका जो पर्सनालिटी था, आपको याद है? इतना मतलब शाय कॉय, मतलब ब्रांड न्यू ब्राइड जैसा था उनका ना, आपको याद है ना? हाँ हाँ एकदम याद है भाई, और अब 100% याद है। और अब देखो क्या अब हुआ तो मतलब हम उसके सामने सब ब्राइड लग। मुझे याद है एक था जहाँ इंदू जी यहाँ पर हम लोग आई थिंक एक घर में टेरेस के पैरापेट पे खड़े हुए। आई लव दैट सीन यार। ओके और हम लोग बाहर हैं एंड अजय वॉक्स इन के रात को आई थिंक वन ऑफ द हाउसेस दैट वी एंटर। या लोगों ने शूट किया और क्या कहता है टेरेस पर ना एक नकली वॉल और बाहर से मतलब एक्चुअल टेरेस घर केबल से बांधा था हमको, याद है दीवार के अंदर से। याद है याद है याद है। और हम लोग मुझे हाइट से बहुत डर लगता था बीच में, दोनों के बीच में, तो मेरे जो फटे हुए एक्सप्रेशन थे वो एक्चुअल थे। मैं ऐसे वाज अ कूल डूड, मेरा लंगड़ा चाचा एक पैर ऐसे लेकर ऐसे खड़ा था एंड आता था फ्रॉम बिहाइंड। Ritz, your voice is cutting. Yeah, can you hear me? Can you hear me? Yeah, it now. Basically, now. comes. हाँ अभी अभी आ रहा है. And then Ajay came. और अजय ने बोला क्या हो रहा है यहाँ पर? ऐसे नहीं नहीं and and Vivek and Ajay were shooting UA, so they had a unique connection. And Vivek told Ajay that you know, सब ठीक है लेकिन मुझे लगता है रितेश की फट रही है यहाँ पर. He said I'm scared of heights. And Ajay knew के केबल से गए. Ajay has come. ये wall तगड़ strong है क्या? हाँ सर स्ट्रॉन्ग है। यस कम एंड किक फ्रॉम बिहाइंड। दाड़ रहा होता आई रिमेम्बर आई मतलब मेरे को लगा पता नहीं गए तुम लोग तीनों नीचे, इतना जोर का आवाज आया था, मुझे लगा चलो मतलब पिक्चर बंद घर चलो। तो तीन गए पिक्चर बंद घर चलो, हॉस्पिटल चलो तो बोल लो। नहीं घर चलो ना, वहां से गिरने के बाद तो घर जाना है और किधर गया है। मुझे याद है मतलब जैसे हम लोग जू चौपाटी में सीन शूट करते जहां पर वो बोलता है आई हैव एन आइडिया, आपको याद है? बड़ा लंबा सा चौड़ा सीन था, आपको याद है इंदू जी? हम लोग रात भर शूटिंग कर रहे थे और एक लंबा स्टेडियम वाला शॉट छोटा सा ब्रिज और विवेक Vivek was looking like his best version of himself. Ritesh, you remember? Pencil mushi aur wo chappu baal. और मुझे याद है कि वो डायलॉग्स इतने खतरनाक थे और मतलब हम लोगों ने काफी रेसल्स किया था एंड उस वक्त तो हमें ये एहसास नहीं था कि ये सीन जो है ना, ये लाइन जो होगा आई हैव एन आइडिया वगैरह, वो इतना आइकॉनिक आगे जाके बनेगा। उसके बाद अगर लोग याद करेंगे तो वो लाइन को याद कर सकते हैं। तो दैट वॉज मुझे लगा कि it was a special scene जो take हुआ, I think it was a one take only जो हम लोगों ने किया था। Yeah, and yeah, that yeah. was but an very difficult scene. हुआ ना वो पूरा लंबा, क्योंकि वो सैरी कैम वाला लंबा वाला शॉट था। हाँ full interaction था इतनी बीच में phone आ जाता है उसका जब yes, phone आता है तो डांट रहा हूँ। Yeah, और मुझे actually अच्छी तरह से याद है सर, एक unfortunately एक take कटा हुआ था जिसमें एक light आई थी, एक बीच में एक ऊपर की light आई थी जो आपने शॉट काट दिया था बीच में, जो डायलॉग unfortunately उस वक्त शुरू नहीं हुआ था। But that was technically take two, but the only full take that we have, जो हम लोगों ने फिल्म में use किया है, तो अगर that is for me that is a very very special anecdote. Yeah. मुझे एक लेकिन दो चीजें याद है, एक तो जब हमने मेरे करियर का सबसे यूनिक एक्शन सीक्वेंस शूट किया जब हम रितेश के सासू के घर में घुसते हैं काले काले कपड़े पहन के। सीक्वेंस इतना पागल सीक्वेंस है, इतना पागल। लॉरेल एंड हार्डी, टॉम एंड जेरी, सब कुछ कूट कूट के भरा है उस सीक्वेंस में, उसकी आत्मा है उसके अंदर। इट इज वन ऑफ द फनीएस्ट आई हैव एवर सीन बिकॉज इट वॉज द गोल्डन ग्लव। लेकिन वी कांट फॉरगेट टुडे मिलाप एंड तुषार। यस They were the two devils who got this subject and who got the devil out of me. मैं तो अच्छा बड़ा साधु संत आदमी था। हाँ हाँ sure sir, हाँ मालूम है बिल्कुल sir. तुझे मिला पर तुषार थोड़ो जिंदा है। You cannot forget. एक मिनट। लेकिन hats off to them, मतलब ये स्क्रिप्ट वो लोगों ने सोची और लिखी बिल्कुल मतलब really the credit is to them.
ऐसे मौके पे हम उनको ना याद ना करें तो बट और सर दोनों के बाद ग्रैंड मस्ती भी लिखी वो लोगों ने, दोनों सक्सेसफुल डायरेक्टर्स हो गए आज। हाँ यार बिल्कुल, हाँ कसम से, होपफुली समवन एल्स इज राइट। एक दो नए शैतान ढूंढने पड़ेंगे मिलाप और तुषार जैसे। गुड, आई एम हैप्पी फॉर देम। नहीं उसके लिए है ना हमारे आकाश और मधुर, आकाश और मधुर जिन्होंने जीजीएम लिखी थी। यस यस यस, अरे वो तो कमाल है, वो दे आर अमेजिंग, बहुत बड़ा दे आर ऑल्सो, मतलब वो तो अपनी जीजीएम लीक हो गई। हां दैट इज अ बैड थिंग, बैड मेमोरी, बट कोई बात नहीं, ये अच्छी मेमोरी और वो बैड मेमोरी, मेमोरीज आर ऑलवेज। मेकिंग अ न्यू फिल्म, आर यू मिसिंग अस ऑर नॉट? आई स्वेयर टू गॉड आई एम। तो फिर कास्ट क्यों नहीं किया? कसम से मेरे तीन अनमोल रत्न अरे यार अनाउंस कर दो, मस्ती फोर आज अनाउंस कर दो आप। मस्ती मस्ती फोर बना रहा होता और नहीं किया होता तो ये बात तुम पूछ सकते थे यार है कि नहीं विवेक? या बट सर वी आज सही वी आल्सो मिस यू ट्रिपल रोल। हाँ ट्रिपल रोल में अब ले रहा हूँ ना सीधा अभी कसर पूरी। तो रितेश तो फिर भी साथ में रहा ही है धमाल में भी, कसम से यार तुम दोनों को मैं मिस करता हूँ। रितेश तो फिर भी कुछ ना किसी मेरे कंधे पे चढ़ जाता है वो आके या मैं उसके कंधे पे चढ़ जाता हूँ दोनों एक दूसरे पे जम मार के चढ़ जाते हैं। थैंक यू फॉर योर कंधा। Oh my God! At least we know that censorship is not there. Thank God. But really, यार जो मस्ती बनाते हैं जो मजा आता है ना माँ कसम, मतलब जब मतलब it is fantastic, it's too good. Strangely, मस्ती बनाते हो। हम लोग voices. Yeah, Ritz, your voice is not going through. Can you hear? हाँ, तेरा voice दीदीश में कट हो रहा है। Can you hear me now? हाँ. Strangely first part we're just trying to get you know abhi voice ke saath but uske baad mujhe lagta hai ki nahi yaar you know kya hai main ye phone pe mere dusre phone aa rahe tha to cut those calls before I get on this. Oh, no. शादी के इतने समय मेरे भाई तो बोल दे उनको तुझे कॉल करना बंद कर दें। हाँ यार ये तो गलत अभी क्या करे ये लाइफ मत करे। But Ritz, your voice was breaking. You want to finish what you were saying? Yes, I was saying. हाँ यार first part में we used to depend a lot on script for chemistry, but I remember you know grand masti or great grand masti. We used to come on the set and there just to be with these guys was just magic. Matlab scene aaya to we knew ki isme kuch alag hoga. And it was just amazing because hum log itne sync mein the as actors. And I feel ki if you call us any time to just do one scene or paper haath mein the to we'll because we know each other so well and we are so comfortable, we respect each other's space also. It becomes easier to just go out and give a best. नहीं नहीं पर एक बात बोलूं, जो जब तीन चार एक्टर होते हैं ना जो तुम लोग तीनों में जो क्या बोलते हैं उसको टाइमिंग है जी, इज अमेजिंग अमेजिंग, मतलब एक ऑनेस्ट वाइब्रेशन जो होते हैं ना और एक ऑनेस्ट रिस्पेक्ट फॉर ईच अदर एंड मजा करना है एंजॉय करना है वो एक्चुअली स्क्रीन पे फिर बट एक्चुअली आज ही आए अपने फैमिली के साथ तो क्या हाल रहा है सिंस इज गोवा विवेक कैन टेक केयर ऑफ एनीथिंग बट सर आप प्लीज अपना ख्याल रखिए जितना हो सके एंड
आज हम सबके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट डे है क्योंकि ये 17 साल हो गए, कांट बिलीव इट 17 इयर्स. और हम लोग चाहते हैं कि आई मीन द काइंड ऑफ रिएक्शन दैट वी सी फॉर मस्ती इज वेरी एनकरेजिंग, यू नो, एंड वी होप दैट समडे अगेन वी कैन मेक दिस, वी कैन मेक अ पार्ट 4 एंड वी कैन स्टार्ट ऑल ओवर अगेन. वी वर डिस्कसिंग दिस, जब मस्ती कर रहे थे तो हम तीन सिंगल थे, मस्ती 2 जब कर रहे थे तब शादी हुई थी. आई वाज मैरिड, विवेक हैड अ चाइल्ड एंड आई वाज एंगेज्ड. नो, आई वाज एंगेज्ड. यू वाज एंगेज्ड. आई वाज एंगेज्ड. जब मस्ती 3 कर रहे थे so Vivek you had two kids. No, you had one kid. Vivek had two kids. Vivek had and I was married. Two kids and this guy was married. अभी मस्ती जब 4 करेंगे तो रितेश has 2 kids. Vivek has perhaps more kids which we don't know about. And I have 1 kid. मुझे लगता है 13 भी सेकंड आ जाएगा. तुम लोग दो दो किड के साथ जब रेडी हो जाओ तो फिर अपन मस्ती बनाएंगे, है ना? सर ऐसा मत बोलो, ये आज ही काम पे लग जाएगा. सर आपको कैसे पता है? ऑलरेडी मैं काम में लग गया हूं. तो क्या बोल रहा है रितेश? आप क्या बोला सुना? क्या आप करेक्ट है सर? आप तो रिपीट. आपको क्या पता है? बोलता है ना, हाउ डू यू नो. करेक्ट, आई एग्री. हाउ डू यू नो दैट आई एम नॉट ऑलरेडी? And I want to thank all those people who joined in to... Yeah, thanks, guys. Thank whoever joined in. Thank you, everybody. Hi. And by the way, before we go, I want to say a big hi to Ajay Devgan, sir, Lara, Amrita, Janilia, Tara, all the people who were in Masti Part 1. A big hi to all of you in case you guys love Anton and being part of the journey. Ritesh, you and Janilia are together, so say hi to her from, our side. Give her a big hug. Lots of and love. It's wonderful, Amrita. Na. Yeah. Beautiful baby, Tara, wonderful, it's amazing. Tara has a beautiful girl, and I just think it's like even was Dil De Diya is one of my top favorite songs. Mine too. And you know, we should think of Anand Raj sir for giving such wonderful music. We must, how can we forget him? Absolutely. Ye gana. And the main anchor Ashok ji, thank you so much. Ashok ji, Mr. Takaria. Yes, thank you Ashok ji, we love you. Boss. We love you. Okay, take care guys, thank you so much. Thanks guys, take care guys. Good seeing all of you. Love you all. Thank you sir, love you too. Take care of yourself. Take care of yourself. Bye. Bye.